तो guys, आज हम लोग बात करने वाले हैं न्यूली लॉन्च Ryzen 5500 GT और 5600 GT। तो अनस सर, ये जो पीसी बिल्ड्स है ये क्या रेंज तक पड़ते हैं? देखिए 5500 GT जो कि 6 कोर 12 थ्रेड और सेम बेस क्लॉक जिसकी 3.6 है, और 5600 GT की भी सेम कॉस्ट है। दिस कॉस्ट 10,500। मदरबोर्ड गीगाबाइट का A520 चिपसेट 4500 कॉस्ट करेगा। इसमें हमें डुअल चैनल 2 रैम लगानी होती है ताकि ग्राफिक्स थोड़े अच्छे आ सके, तो हम 2 8GB के रैम यूज करेंगे, XPG या फिर G-Skill Ripjaws 1900 ईच कॉस्ट करेगी। SSD 500GB की ले रहे हैं हम, WD की 3100 कॉस्ट कर रही है। पावर सप्लाई गीगाबाइट की 450 वॉट 80 प्लस ब्रॉन्ज है 2650 रुपए की, और कैबिनेट है एंटेक KNX 290 जो कि 4 फैन के साथ आती है, कॉस्टिंग 3000। तो इस पूरे सेटअप की कॉस्ट करें दिस इज 28,000। और वहीं अगर कोई आदमी 5600 GT जो बस बूस्ट क्लॉक में 4.6 है और B450 मदरबोर्ड के साथ जाता है तो 2000 चेंज आएगा, तो इसके साथ कॉस्ट करेगा 30,000। ओके, तो गाइस अगर आपको ये GT सीरीज के प्रोसेसर के साथ पीसी बिल्ड करना रहेगा तो आप आयना सर कंप्यूटर शो को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। सर का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया है।